हे गाइस, वेलकम टू अनदर व्लॉग। तो आज हमारे पास एक VW वेंटो ऑटोमेटिक आ रखी है जिसको मिसफायर का इशू है आफ्टर सम टाइम, सम किलोमीटर्स चलाने के बाद। तो लेट्स सी, उसके डैशबोर्ड में लाइट्स आ रही है, EPC एंड ट्रैक्शन कंट्रोल का भी लाइट आ रहा है। तो फर्स्ट थिंग फर्स्ट हम लोग इस गाड़ी को एक बार स्कैन करके देखते हैं। एज़ आप देख रहे हो कि इसको फुल थ्रॉटल दबाने के बाद भी उस हिसाब से रेस नहीं हो रही है जैसा होना चाहिए। गाड़ी में वाइब्रेशंस काफ़ी है, तो क्लियरली मिसफायरिंग का फॉल्ट लग रहा है। तो लेट्स सी, फर्स्ट थिंग फर्स्ट एक बार गाड़ी स्कैन करके देखते हैं। स्कैनर लेके आ गए हैं हम लोग अपना। तो डायग्नोस्टिक्स में जाके विल सर्च फॉर VW। तो लेट्स कनेक्ट द स्कैनर। तो कनेक्ट हो रहा है अभी। कनेक्ट होके अभी हम लोग इसके इंजन इलेक्ट्रॉनिक्स में जाएंगे। इंजन इलेक्ट्रॉनिक्स में जाके हम लोग इसका फॉल्ट कोड रीड करने वाले हैं। तो अभी सिस्टम पे एंटर हो रहा है ये इनके मॉडल आईडी वगैरह दिखा दिया। अब हम इनका रीड DTC करेंगे। तो दीज 3 फॉल्ट कोड्स है, जो मिसफायर है, सिलेंडर 3 मिसफायर है, सिलेंडर 2 मिसफायर है। तो लेट्स चेक आउट दी फर्स्ट थिंग फर्स्ट, विल चेक आउट दी प्लग कॉर्ड्स इसके लिए। तो बाकी सब डायग्नोसिस करके हमने देखा कि इसके प्लग कॉर्ड्स एक्चुअली फॉल्टी है। हमने प्लग्स वगैरह सब चेक कर लिया एंड आपका इग्निशन कॉर्ड इग्निशन असेंबली चेक कर लिया, वो भी ओके है। तो व्हाट विल डू, विल रिप्लेस दी प्लग कॉर्ड्स। तो हमने अभी ऑर्डर कर दिया था। तो दिस इज़ VW के ओरिजिनल प्लग कॉर्ड्स। चारों के चारों हम प्लग कॉर्ड्स चेंज करते हैं, सेट में आता है ये चेंज करने के लिए। तो इसमें एक्चुअली आगे वो रहता है कोटिंग, या यू कैन प्रोटेक्टिव कवर रहता है इसमें। तो ये चेंज कर देते हैं हम लोग इसमें। सो गाइज, वी हैव इंस्टॉल्ड ऑल दी 4 न्यू प्लग कॉर्ड्स, जैसा कि आप देख रहे हैं। एंड पुराने हमने प्लग कॉर्ड्स अंदर रख दिए। तो ये कस्टमर को हम लोग दे देंगे इन दी ओरिजिनल VW पैकिंग। तो अभी हम एक्चुअली इसका वापस से गाड़ी फायर करके देखते हैं। लेट्स सी कि हमारे पास कोई वार्निंग लैंप्स आते हैं हमारे मीटर में। तो ये गाड़ी हम फायर करते हैं। सारे जो आपके पहले वार्निंग लैंप्स आ रहे थे वो थे नहीं, अभी है ही नहीं। तो वंस व्हाट विल डू कि हम लोग वापस से इसको स्कैन करेंगे। इसके जो हिस्ट्री में जो फॉल्ट कोड्स वगैरह थे वो भी हम लोग अभी निकाल देंगे, इरेज कर देंगे। एंड वापस से वी विल चेक इट वंस कि वेदर इट इज़ रिकरिंग और नॉट। तो ये हम लोग वापस इंजन इलेक्ट्रॉनिक्स में गए हैं। वापस जाके विल क्लियर द फॉल्ट कोड्स नाउ। ये फॉल्ट कोड्स थे जो हिस्ट्री में दिखा रहे हैं। विल क्लियर दीज फॉल्ट कोड्स। फॉल्ट कोड इज़ क्लियर। एक बार हम लोग रिफ़्रेश करके देखते हैं कि वेदर फॉल्ट कोड आता है नहीं आता है वापस। तो देयर इज़ नो फॉल्ट कोड अगेन। तो व्हीकल इज़ डन एंड डस्टेड।